महाराष्ट्र में कोरोना के मामले में एक बार फिर पैर पसराना शुरू कर दिया है। राज्य में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के 900 से ज्यादा नए केस दर्ज किए गए। वहीं इस बार संक्रमण की वजह से 3 मरीजों की मौत भी हो गई। राज्य सरकार की तरफ से जारी हेल्थ बुलेटिन के मुताबिक इलाज के एक दिन बाद 423 मरीजों को अस्पताल से छुट्टी दे दी गई। राज्य में कोरोना से ठीक होने की दर यानी रिकवरी रेट 98.12% है। गुरुवार को महाराष्ट्र में कोरोना के 803 नए मामले दर्ज किए गए थे और 3 मरीजों की मौत हो गई थी। इस वक्त की एक बड़ी खबर।